अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? ठीक है। अच्छा, आपको क्या क्या इशू होता है? सर मेरी गर्दन में दर्द होता है। इधर थोड़ा सा मुड़ता हूँ तो अच्छा। मतलब यहाँ से इस तरफ नहीं मुड़ता। अगर इस तरफ मुड़ता हूँ ना, थोड़ा सा मतलब यहाँ से पेन अच्छा। स्टार्ट हो जाता है। ठीक अच्छा। है। और ये पेन मतलब लो बैक पेन भी होता है इसके साथ। और मतलब दर्द नीचे की तरफ होता जाता है, दर्द साथ आपके टांगों बाजुओं में। में आता है? बाजुओं में थोड़ा आता है पर टांगों में मतलब हाथ ज़्यादा सुन होते जाता हैं है। आपके? किसी किसी टाइम मतलब किसी थोड़े किसी बहुत टाइम सुन होते हो हैं। जाते हैं, ये ठीक है। फिंगर्स वगैरह मतलब इससे बोल देते पहले हैं। आपने कहीं से कोई थेरापी या आपने कोई मेडिसिन वगैरह लिए हैं? मेडिसिन्स तो ली थी मैंने, 2-3 डॉक्टर से लिए हैं, सही है। लेकिन थेरेपी कभी नहीं करवाई। कितना अरसा हो गया आपको? इसके आई थिंक 9 to 10 मंथ हो गए हैं इसके। सही हो गया, सही हो गया। जो आपको कमर में दर्द होता है वो आपकी टांगों में आता है, नीचे की तरफ? हाँ, कमर से नीचे टांगे मतलब बिल्कुल ठीक बहुत है, ज़्यादा आप दर्द आगे होता आ है। जाएं, खड़े हो जाएं। ठीक है, बिल्कुल टांगें जोड़ के खड़े हो जाएं। अब आप अपने पाँव को हाथ लगाएं, जहाँ से आपको हल्का सा खिंचाव या दर्द कमर में स्टार्ट होगा वहीं पे रुक जाना है। यहाँ से दर्द स्टार्ट हो रहा है। ठीक हो गया। आए आप लेट जाएं, बैठ जाएं पहले आप। ठीक हो गया। यहाँ पे आपको दर्द होता है? हल्का सा दर्द हो रहा है। यहाँ पे? यहाँ ज़्यादा हो रहा है। ठीक है। ऐसे करने से दर्द हो रहा है? हाँ, थोड़ा ऐसे करने से? ज़्यादा हो रहा है। ठीक हो गया। मैं ऐसे कर रहा हूँ तो आपको दर्द हो रहा है? इतना नहीं हो रहा है। ठीक है। ऐसे कर रहा हूँ, रिलीफ मिल रहा है? हाँ हाँ। हाँ, ठीक है। ऐसे। ठीक है। अब आप लेट जाएं, उल्टे होकर लेट जाएं आप। ठीक हो गया। बल्कि पहले आप थोड़े से सीधे होकर लेट जाएं ताकि मैं आपका SLR टेस्ट कर लूँ, मैनुअली मैं देख लूँ कि आपको कितना SLR आपका वो आ रहा है। मोबाइल फ़ोन आप रख दें प्लीज़। कैमरामैन से मैं कहूँगा थोड़ा सा आगे आ जाएं ताकि ठीक है। आपने अपना घुटना बेंड नहीं करना, टांग बिल्कुल सीधी उठानी है। ठीक है। जहाँ से हल्का सा खिंचाव या दर्द आपकी कमर में स्टार्ट होगा वहीं पे रोक देनी है। उठाएं इसे। यहाँ से दर्द स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, नीचे रख दें। अब इसे उठाएं। यहाँ से start। ठीक है। आपका SLR भी बहुत कम है। ठीक है, 30-35 है। उल्टे होकर लेट जाएं आप। ठीक है, हाथ साइड पे रख दें। ठीक है, जिसम बिल्कुल ढीला छोड़ दें, बॉडी रिलैक्स छोड़ दें। अब मैं कैमरामैन से कहूँगा कि अगर यहाँ पे आके अगर आप ये आपको दिखा सकते हैं तो इनकी एक टांग छोटी है, एक लंबी है। यहाँ अगर ये करीब से यहाँ से आपको दिखा सकते हैं तो दिस इज़ कॉल्ड LLD। एक टांग इनकी छोटी है, एक टांग लंबी है। ठीक है, थैंक यू। अब वहाँ पे चले जाएं। आपने बिल्कुल अपने बॉडी को रिलैक्स छोड़ देना है। ठीक है, ताकि मैं आपकी सारी स्पाइन की एडजस्टमेंट कर लूँ। ठीक है, आप बिल्कुल ढीला छोड़ दें, रिलैक्स। ठीक हो गया। लंबा सांस लें, अंदर निकाल दें। लंबा सांस लें, निकाल दें। ढीला छोड़ दें, ढीला छोड़ दें, ढीला छोड़ दें। रिलैक्स। ठीक हो गया। अब आप मेरी तरफ मुड़ जाएं, साइड पे, बिल्कुल साइड पे आगे आ जाए, बिल्कुल एज पे आ जाए। ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दें आप। बिल्कुल ये टांग सीधी, कैच रिलैक्स। बिल्कुल ढीला छोड़ दें आप अपनी बॉडी को, ऐसे। ठीक है, ये हाथ यहाँ पे रख दें, बिल्कुल रिलैक्स। ढीले छोड़ दें, रिलैक्स। ठीक है, अब इस तरफ हो जाए, उठिए। सर इस तरफ कर लें, पाँव मेरी, पाँव इस तरफ, सेम पोजीशन। ठीक है, बिल्कुल आगे आ जाएं, एज पे आ जाएं बिल्कुल। ठीक है, इस टांग को ढीला छोड़ दें आप, गेट रिलैक्स। बिल्कुल ढीला छोड़ दें आप, यह हाथ यहाँ पे रख दें, रिलैक्स। ठीक है, गुड। ठीक हो गया। अब आप उठ जाएं,
इस तरफ होके लेट जाएं आप। ठीक है, अब आप बेड को साइड से पकड़ लें, बिल्कुल ढीला छोड़ दें। कैट रिलैक्स, रिलैक्स, बिल्कुल ढीला छोड़ दें। कैट रिलैक्स, ठीक हो गया। अब आप थोड़ा सा उल्टा होकर लेट जाएं। अब थोड़ा सा कैमरा करीब ले आए। ठीक है, बिल्कुल ये बटन ढीले छोड़ दें। गेट रिलैक्स, बिल्कुल ढीला, हाथ साइड पे रख दें। बिल्कुल गेट रिलैक्स, रिलैक्स, थोड़ा सा पीछे हो जाए आप, थोड़ा सा नीचे। ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स, हाथ साइड पे, रिलैक्स, बिल्कुल ऐसे। गर्दन आप बिल्कुल ढीली छोड़ दें। रिलैक्स, बिल्कुल ढीली, रिलैक्स। ठीक है, उठ के बैठ जाए। बस, बिल्कुल ढीला छोड़ दें आप गर्दन, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दें। गेट रिलैक्स, बिल्कुल ढीला छोड़ दें। रिलैक्स, ठीक है, गुड। ढीले छोड़ दें। रिलैक्स, ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स, गुड। ठीक, गुड, बिल्कुल रिलैक्स, गुड। रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स, ढीला छोड़ दे। गुड, ढीला, बिल्कुल ढीला छोड़, रिलैक्स। ठीक है, अब आप नीचे आ जाए। बिल्कुल ऐसे टर्न ले लें मेरी तरफ। ठीक है, मेरे हाथ के ऊपर आपने हाथ बांधने, हाथ बांध दीजिए। बिल्कुल रिलैक्स, रिलैक्स, गुड। अब आप लेट जाए। ठीक है, गुड। बिल्कुल रिलैक्स होकर लेट जाए, सीधे होकर लेट जाए। अब आप उठाएं इस टांग को। गुड। अब आप दूसरी टांग उठाएं। गुड। अब आप उल्टी होकर लेट जाए। मैं कैमरामैन से कहूँगा कि आपकी जो है ये हमें यहाँ से रिव्यू कर दें ताकि मैं आपको ये चीज़ दिखा दूँ। बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दें। अब ये देख लें आपके सामने, ये ठीक है। उठ के बैठ जाएं। अब आप गर्दन फेर के देखें दूसरी तरफ। ठीक है, अब कैसा है पहले से? अब सही। आ जाएं। अब आप नीचे पाँव को हाथ लगा के देखें। गुड। कैसा है अब? कैसा फील हो रहा है? पहले यहाँ से नीचे नहीं जा रहे थे। बैठ जाए। कैसा फील कर रहे हैं अब आप? अच्छा फील कर रहे हैं। यहाँ का किसने आपको रिकमेंड किया? हाँ, मैंने जो टीचर्स ने बताया था यूनिवर्सिटी में। अच्छा, आपका डॉक्टर अवैस का नंबर उन्होंने दिया था। सही है। तो आप क्या कहना चाहेंगे लोगों को या कुछ इसके बारे में? ये कहूँगा कि इससे पहले 10 मंथ्स में मैं जो है कि 3-4 डॉक्टर्स के पास चला गया हूँ। सही है। वो मेडिसिन दे के मतलब टाइम पे तो थोड़ा आराम हो जाता था, फिर थोड़ा टाइम बाद। सही है। मतलब इससे बहुत पहले ज़्यादा आपने पेन कायरोप्रैक्शन किसी से नहीं करवाई? नहीं करवाई पहले। ठीक वो है। जिसके पास जाता था वो भी मेडिसिन दे देता था, तो सही है, उससे हो जाता था। ठीक है। अब चल अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह, काफ़ी ये तो एक बेहतर है। सेशन हुआ है। इंशाल्लाह 2-4 सेशन आपके होंगे, आप इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक इंशाल्लाह। ठाक होंगे। थैंक यू।